نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. کثرت سے درود پڑھنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ کے دن اور جمعہ کی رات کو کثرت سے مجھ پر درود پڑھا کرو. بس جو آدمی مجھ پر ایک دفعہ درود بھیجے گا اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل کرے گا. اللہم صلی علی محمد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے افضل دنوں میں سے جمعہ کا دن ہے. اسی دن آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے, اسی دن ان کی روح قبض کی گئی, اسی دن سور پھونکا جائے گا اور اس دن سب لوگ بے ہوش ہوں گے. اس لیے اس دن مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو کیونکہ تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے. کہتے ہیں لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ ہمارا درود آپ پر کس طرح پیش کیا جائے گا جبکہ آپ کا جسم بوسیدہ ہو چکا ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا بے شک اللہ عز و جل نے انبیاء کے جسموں کو زمین پر حرام کر دیا ہے, یعنی فرشتوں کے ذریعے آپ تک درود پہنچایا جاتا ہے. انبیاء کے جسموں کو مٹی نہیں کھاتی, صحیح سلامت ہوتے ہیں ان کے جسم. سورۃ الکہف پڑھنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعہ کے دن سورۃ الکہف پڑھتا ہے تو اس کے لیے دوسرے جمعے تک نور روشن رہتا ہے. غسل کرنا. ہر بالغ پر جمعہ کے لیے جانا ضروری ہے اور ہر وہ شخص جس پر جمعہ کے لیے جانا ضروری ہے اس پر غسل ہے, یعنی اس کو لازمی غسل کرنا چاہیے اللہ ہی کی کوئی مجبوری ہو. تو آپ اپنا سکیڈول اس طرح بنائیں نا کہ جیسے اگر آپ ہر روز نہاتے ہیں پھر تو کوئی مسئلہ نہیں, لیکن اگر آپ ایک دن چھوڑ کے ایک دن نہاتے ہیں تو آپ پھر اس طرح سکیڈول کریں کہ جیسے آپ منڈے کو نہائیں پھر ونسڈے کو نہائیں پھر جمعے کو نہائیں پھر آپ سیٹرڈے سنڈے اگر نہیں بھی نہاتے پھر منڈے, تو اس طرح آپ جمعے کو مس نہیں کریں گے. یہ نہیں کہ جمعرات کو نہا کے جمعہ کو چھوڑ دیا یا جمعہ چھوڑ کے ہفتے کو نہائیں, ایسا نہیں کرنا چاہیے. علماء نے غسل کے حکم کے بارے میں اختلاف کیا. بعض تو کہتے ہیں یہ واجب ہے یعنی فرض کے درجے میں, اور جمہور علماء یہ کہتے ہیں کہ مستحب ہے, پسندیدہ ہے, افضل عمل ہے. حدیث میں آتا ہے جس نے جمعے کے دن وضو کیا اس نے اچھا کیا اور جس نے غسل کیا تو یہ افضل ہے. صفائی میں مبالغہ ہوتی ہے نا, ویکلی صفائی آپ کو کرنی ہوتی ہے, یعنی جس ناخن وغیرہ کاٹتے ہیں یا پھر اپنے زائد بال وغیرہ اتارتے ہیں, تو یہ سب چیزیں اگر جمعے کے دن ہو تو زیادہ بہتر ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعے کے دن اچھی طرح غسل کرے, اچھی طرح سنوار کر وضو کرے, اپنے بہترین لباس میں سے پہنے, یعنی جمعے کے دن باقی دنوں کے نسبت اچھا لباس پہنے, اللہ نے اس کی قسمت میں گھر والوں کی جو خوشبو لکھی ہو وہ لگا لے, یعنی گھر میں جو بھی خوشبو ہے, پھر جمعہ پڑھنے آئے تو لغو کام نہ کرے, دو آدمیوں کے درمیان جدائی نہ کرے, یعنی دو لوگ بیٹھے ان کے بیچ میں گھس کے بیٹھ جائے. اس جمعے اور دوسرے جمعے کے درمیان کے پورے ہفتے کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. پھر مسواک کرنا. جمعے کی سنتیں بتاتے ہوئے آپ نے فرمایا اور تم پر مسواک کرنا لازم ہے. اچھا لباس پہننا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر ممکن ہو تو جمعہ کے لیے اپنے کام کاج کے کپڑوں کے علاوہ دو کپڑے اور بنا رکھنے میں کیا حرج ہے؟ اسپیشل ڈریس رکھے جو جمعے جمعے کو ہی پہن لے. خوشبو لگانا, یعنی خوشبو لگائے, حدیث میں آتا ہے چاہے وہ عورت کی خوشبو سے ہو, یعنی آپ کی اپنی نہیں بیوی کی خوشبو پڑی ہو وہی لگا لو, لیکن لگاؤ. تیل لگانا. جو شخص جمعہ کے دن غسل کرے اور جس قدر ممکن ہو پاکیزگی حاصل کرے اور اپنے تیل میں سے تیل لگائے یا اپنے گھر کی خوشبو میں سے خوشبو لگائے, پھر نکلے کہ دو آدمیوں کے درمیان تفریق نہ کرے, جتنی مقدرہ نماز پڑھ لے اور جب امام بات کرے تو خاموش رہے. اس جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. جمعہ کا وقت. سورج ڈھلتے ہی جمعہ پڑھنا. سورج ڈھلتے ہی جمعہ پڑھنا, اول وقت جمعہ پڑھنا, بہت لیٹ نہیں کرنا چاہیے. ایاس بن سلمہ بن عقبہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں, انہوں نے کہا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعے کی نماز پڑھ کر واپس لوٹتے تھے تو دیواروں کا سایہ اتنا نہیں ہوتا تھا کہ ان سے اپنے آپ کو سایہ مہیا کیا جا سکے, یعنی ابھی سورج بہت تھوڑا ڈھلا ہوتا تھا. ہاں گرمی کی شدت میں تاخیر کی اجازت ہے. مسجد میں داخلہ. مسجد کی طرف جلدی نکلنا. تحیت المسجد ادا کرنا. عمر بن دینار کہتے ہیں انہوں نے جابر رضی اللہ عنہ کو کہتے ہوئے سنا کہ ایک شخص جمعہ کے دن مسجد میں داخل ہوا اس حال میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے, تو آپ نے فرمایا کیا تم نے نماز پڑھی؟ اس نے کہا نہیں, تو آپ نے فرمایا کھڑے ہو دو رکعتیں پڑھو. اب یہ بڑا اہم مسئلہ ہے, مسجد میں داخل ہو چاہے خطبہ ہو رہا ہو دو رکعت پڑھے بغیر نہ بیٹھو, ٹھیک ہے؟ اور یہ کیا ہے؟ دراصل تحیت المسجد. یہ جمعے کی سنتیں نہیں ہیں, یہ کیا ہے؟ تحیت المسجد ہے. اور مختصر پڑھی جائیں,
यानी इमाम जब खुतबा दे रहा हो तो चाहिए कि दो रकतें पढ़े और दोनों में इख्तिसार करे। नमाज से कबल हल्का बनाने की मुमानत, मसलन आप जल्दी चले गए तो ये नहीं कि एक ग्रुप बना के आपस में गपशप शुरू कर दें, नहीं सीधे ही लाइनों में बैठिए। इंतजार का वक्त कैसे गुजारेंगे, नफल पढ़ के बैठ गए, जिक्र अजकार करें, किबले की तरफ रुख करके लाइनों में बैठें, हल्का नहीं बनाएं, बैठ के खरीदो फरोख्त नहीं करें, ताखीर से आने पे गर्दने फलांग के ना आगे जाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया टेक लगा के मत खाओ, ये आम एक अदब बताया, इस तरह टेक लगा के नहीं खाओ, खाने के वक्त सीधे हो जाओ, छने हुए आटे की रोटी ना खाओ, मैदा मस्जिद में कोई जगह मुकर्रर ना करो कि ये मेरी जगह है, आप क्यों आज यहाँ खड़ी होगी, कि तुम उसी में ही नमाज पढ़ो। कुछ लोग होते हैं ना आके मखसूस जगह ही पढ़ते हैं, अगर कोई और वहां डिस्टर्ब हो जाते हैं। और जुमा के दिन लोगों की गर्दने ना फलांगो, वरना अल्लाह तुम्हें कयामत के दिन लोगों के लिए पुल बना देगा, क्योंकि बहुत अजियत की बात है ना, बैठे हैं लोग बाकायदा बाजों का कंधों पे हाथ रख के इसको तंग कर उसको तंग कर, तो ये नहीं करना चाहिए। अगर आपको उठना भी पड़ गया बीच में तो वापसी पे पीछे खड़े हो जाइए, अगली लाइन मिल जाएगी। जी ये तो बहुत जरूरी बात आपने की कि जब लोग मस्जिद आए तो पहले पहली सफ में बैठे, यानी पहली छोड़ के आखिरी में बैठ जाएं और फिर लोग उनकी गर्दने पलांगते रहें, दूसरों के लिए फितना बनना। जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि जुमे के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमा रहे थे कि एक आदमी मस्जिद में दाखिल हुआ, वो करीब आकर बैठने के लिए लोगों के ऊपर से गुजरने लगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बैठ जाओ, तहकीक तुमने लोगों को तकलीफ पहुंचाई और देर से आए। ये अरबी के अल्फाज बड़े खूबसूरत हैं, इजलिस फकद आज़ैता व आनैता, कितनी जामे जबान है ये, इजलिस फकद आज़ैता, तूने अज़ियत दी, व आनैता और देर से आए, तो इससे मना किया गया किसी को उसकी जगह से ना उठाना। जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं आपने फरमाया तुम में से कोई शख्स जुमा के दिन अपने भाई को खड़ा ना करे कि फिर दूसरी तरफ से आकर उसकी जगह पे खुद बैठ जाए, बल्कि जो आए वो कहे जगह कुशादा करो, भी हमारे लिए भी जगह बनाओ, ये कहे। खुतबा जुमा और उसके आदाब, खुतबा जुमा की अहमियत, जब आजान हो जाए तो क्या करे इंसान, मस्जिद की तरफ दौड़ पड़े, तो मस्जिद में जमात तो नहीं हो रही होगी, पहले क्या हो रहा होगा, खुतबा हो रहा होगा। इमाम के खुतबे से पहले सलाम करना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मिंबर पर चढ़ते तो हाजरीन को अस्सलामु अलैकुम कहते। इमाम का खड़े होकर खुतबा देना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर खुतबा देते फिर बैठ जाते, फिर खड़े होते और खड़े होकर खुतबा देते, यानी बीच में थोड़ा सा बैठ भी जाते थे। जिसने तुम्हें ये खबर दी कि आप बैठ कर खुतबा देते थे तो तहकीक उसने झूठ बोला, बस यकीनन अल्लाह की कसम मैंने आपके साथ 2000 से ज्यादा नमाजें पढ़ी है, यानी दिन में बहुत से जुमे भी आए हैं, तो ऐसा कुछ नहीं। इमाम का दो खुतबे देना, यानी खड़े थे पहले फिर जरा बैठ गए फिर दूसरी दफा उठे तो ये दो खुतबे हो गए। मुख्तसर खुतबा देना, आपके खुतबा चंद कलिमात हुआ करते थे, बहुत लंबी तकरीरें नहीं, आपका खुतबा दरमियाना होता था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आदमी का नमाज को लंबा करना और खुतबे को मुख्तसर करना उसकी समझदारी की अलामत है। बस नमाज लंबी करो, खुतबा मुख्तसर करो, क्योंकि बाज बयान जादू जैसा असर रखते हैं, यानी थोड़े भी बात करोगे तो दिल में चली जाएगी, नमाज पे ज्यादा तवज्जो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबे में सूरत काफ पढ़ना, हारिसा बिन नौमान की बेटी से रिवायत है, कहती है कि मैंने सूरत काफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनकर हिफ्ज कर ली, आप हर जुमे को खुतबे में पढ़ा करते थे। सामईन का इमाम की तरफ रुख करना, यानी जुमे के दिन ये नहीं कि आप कुर्सी लगा के किसी और तरफ मुंह करके बैठ जाए और जब जमात हो तो फिर सफ में खड़े, नहीं आप सफ में बैठे हो किस तरफ, वो किबला रुख हो, इमाम सामने ही होगा ना किबले की तरफ। एक साहबी कहते हैं कि जब आप मिंबर पे चढ़ते तो हम अपने चेहरों के साथ आपकी तरफ मुतवज्जे होते, इधर उधर नहीं देखते थे खुतबे के दौरान। इमाम के करीब बैठना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिक्र में हाजिर हुआ करो, यानी खुतबा में, और इमाम के करीब बैठा करो, बेशक आदमी दूर होता रहता है हत्ता कि वो जन्नत में भी पीछे ही होगा अगरचे वो इसमें दाखिल भी हो जाए। ताखीर की इतनी मजम्मत है। खामोशी से खुतबा सुनना, यानी बात नहीं करनी चाहिए, कोई अहम बात भी नहीं पूछनी चाहिए। इब्ने मसूद से रिवायत है कि उन्होंने उबई इब्ने काब से कुरान की किसी आयत के बारे में सवाल किया जबकि अल्लाह के नबी खुतबा दे रहे थे, तो उन्होंने एराज किया और कोई जवाब न दिया। फिर जब आपने नमाज पढ़ाई तो उबई कहने लगे तुम्हारा जुमा ही नहीं हुआ। तो इब्ने मसूद ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा तो आपने फरमाया उबई ने सच कहा,
कोई बात करने की इजाजत नहीं, ये कहने की भी कि चुप हो जाओ ये भी इजाजत नहीं। अब्दुल्ला बिन मसूद कहते कि जब इमाम जुमा के लिए आ गया फिर तुम्हारा अपने साथी से ये कहना कि खामोश रहो लगवियत के लिए काफी है, ये भी लग बात है। कोई लग हरकत ना करना, कंकरियों से ना खेलना, फोन से नहीं खेलना, मैसेजेस चेक नहीं करना, उंगलियों में उंगलियां डाल के पटाखे नहीं बजाना, गोट मार के नहीं बैठना। गोट मार के कैसे बैठते हैं, घुटने ऊपर करके और यूं ऐसे घुटनों के गिर्द हाथ डाल के। कई दफा ऐसे नजर आता है कि खुतबे में लोग इस तरह बैठे होते हैं क्योंकि पता नहीं है, यानी आप चौकड़ी मार सकते हैं। आप सबसे अफजल पोजीशन तो ये है कि जैसे नमाज के अत्तहियात में हम बैठते हैं, लेकिन कुछ लोग उस तरह बैठ नहीं सकते, चलो कुर्सी में बैठ जाए। अगर कुर्सी नहीं है नीचे बैठे हैं तो चौकड़ी मार के बैठ जाए, अगर टांगे इस तरह पेट के साथ लगा के घुटनों पे हाथ को बल दे के इस तरह नहीं बैठे। अगर मजबूरी है तो वो और बात है, लेकिन ये कि बिला वजह नहीं करना चाहिए क्योंकि अदब के खिलाफ है। ओंग आने पर जगह बदलना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर जुमा के दिन किसी को मस्जिद में ओंग आने लगे तो अपनी उस जगह को दूसरी जगह से बदल ले। कि बाज़ ऐसा होता है ना खुतबे के वक्त बड़ी सकीनत होती है और आखिरी खुतबा तो आप नींद में ही सुनते हैं। नमाज जुमा की रकात दो रकत है फर्ज, बस जुमा की नमाज दो रकतें हैं और इन दोनों में किरात होती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्मे में सब बिस्म रब्बिकल आला और हल अता का हदीसुल गाशिया पढ़ते। कभी जुमा और ईद इकट्ठे हो जाते तब भी दोनों नमाजों में यही सूरत पढ़ते थे, ठीक है। इसी तरह सुबह की नमाज में जुमे के दिन अलिफ लाम मीम तंजील और हल अता अलल इंसान की किरात करते और नमाज जुमा में सूरतुल जुमा और मुनाफिकीन की तिलावत करते, यानी ये भी मिलता है। फर्ज के बाद दो रकात पढ़ना, अब्दुल्ला बिन उमर से रिवायत है उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नफल नमाज को बयान किया और कहा कि आप जुमे के बाद कोई नफल नमाज नहीं पढ़ते थे हत्ता के वापस तशरीफ ले जाते फिर अपने घर में दो रकत पढ़ते थे। अब जो लोग घर नहीं जाते तो फिर वहीं पर वो पढ़ लेते हैं, वरना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सुन्नतें वगैरह घर में पढ़ते थे। और इसी तरह चार भी पढ़ी जा सकती, दो भी है चार भी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम में से कोई जुमा पढ़ चुके तो उसके बाद चार रकतें पढ़े, ये आपका हुक्म है। तो जब आपका दो चीजें होती है समझने के लिए, एक आपका फेल होता है और एक आपका हुक्म होता है, तो हमारे लिए क्या है जो आपका हुक्म हो। जुमे के बाद कोई और नमाज पढ़ने से पहले गुफ्तगू करना, यानी सुन्नत पढ़ने से पहले गुफ्तगू करना। अस्मा बिन मालिक से एक मरफूअन रिवायत है कि जब तुम में से कोई आदमी जुमा की नमाज पढ़े तो उसके बाद उस वक्त तक कोई नमाज अदा न करे जब तक किसी से कलाम न करे या उस जगह से निकल ना जाए। पहले मना था, अब कोई ना कोई बात कर लेनी चाहिए, नहीं समझ आई? यानी जुमा पढ़ लिया आपने और फिर किसी से आप सलाम दुआ कर लें उसके बाद सुन्नत पढ़े या नफल जो भी, ठीक है। और घर जाना तो घर जाके पढ़े, और अगर घर नहीं जाना काम पे जाना तो उधर ही पढ़ के चले जाए। कितना प्यारा है हमारा दीन कि इतना लंबा भी चुप का रोजा नहीं रखवाया। बिल्कुल आसिम से रिवायत है, वो अबू किलाबा से नकल करते हैं, मैंने उनके साथ जुमा की नमाज पढ़ी, जब मैंने अपनी नमाज पूरी कर ली उन्होंने मेरे हाथ को पकड़ा और मेरी जगह पर खड़े हुए और मुझे अपनी जगह पर खड़ा किया। वो जो हम चेंज करते हैं ना जगह, वो उसकी बात हो रही है। यानी जुमे के बाद कोई और नमाज पढ़ने से पहले बात भी कर लेना, जगह भी तब्दील करना। लेकिन अगर कुछ लोग पहले से ही आपकी सुन्नतें शुरू कर चुके और कोई चेंज करने वाला नहीं तो फिर पढ़ लीजिए। यानी ये मुस्तहब आमाल है, इनमें ऐसा नहीं कि कोई गुनाह लाजिम हो जाएगा, लेकिन अफजल ये है, अफजल से अजर ज्यादा हो जाता है। जुमा के दीगर अहकाम, एक रकत पाने पर भी जुमा अदा हो जाता है, यानी अगर किसी को रश मिल गया, पार्किंग नहीं मिली और एक रकत में भी पहुंच गया तो जुमा हो गया। इमाम से दुआ का कहना, अनस कहते हैं कि एक साल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के